सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम एक बहुत बड़ी तकलीफ़ बन सकता है हमारे लिए। तो आइए कुछ टिप्स बताता हूँ आपको कि कैसे आप इससे फाइट बैक कर सकते हैं। सबसे पहला कि आप गर्म पानी पीजिए, खासकर सुबह उठते ही आपको ठंडा पानी बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। काली मिर्च, तुलसी, अदरक का इंटेक आप बढ़ा सकते हैं, ये आपके शरीर में इम्यूनिटी डेवलप करेगा। तिल्ली की तेल, सरसों के तेल की मालिश आप अपने शरीर पर कीजिए रोज़ नहाने के बाद। ये आपके शरीर को अंदर से वार्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। साथ ही साथ आप च्यवनप्राश, बादाम जैसी चीज़ भी खाइए, ये हमारे शरीर में एनर्जी बूस्ट करते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप धूप में बैठें, जितना देर हो सके आपके लिए पॉसिबल उतनी देर आप सनलाइट में बैठिए, क्योंकि वो ही बेस्ट नेचुरल रेमेडी है।